अज्वाइन लिव्स बा जुआणी पत्र जुआणी ठू एक संपूर्ण अलग गछ हेले मध्य एही पत्र को जुआणी पत्र नाम रे जाना जाए। जुआणी पत्र को जदि आपण छिड़ाई सुंघिबे तेबे यह संपूर्ण जुआणी मंजी भली बासे। कनाडा रे एहाकू सेबेरे सांबर सपु बा 1000 यूटिलिटी लीफ कुआ जाए। एहार अर्थ हजारे उपयोगी पत्र। यह हजारे रोग को आम शरीर रु भलो करि थाए। अज्वाइन लिव्स कुलिनरी एंड मेडिसिनल यूजेस विषय जदि कुहा जाए तेबे भारतीय प्रायतः समस्त घरे एहार बहुल व्यवहार होइताए। यह अनेक प्रकार स्वास्थ्य लाभ पई आयुर्वेद रे प्रतिष्ठित अटे, किंतु बहुत लोक एही पत्रर फायदा विषय जानि नाहांती। यह जुआणी गछ न होइतिले मध्य भारत रे यह जुआणी पत्र बा अज्वाइन लिव्स नाम रे जणाशुना। यह इंडियन बोरेज नाम रे मध्य जणाशुना। जदि आपणको घरे एही पत्र नाही तेबे व्यस्त होंतु नाही। वीडियो तळ डिस्क्रिप्शन बॉक्स रे मु लिंक देई रखिबी, आपण चाहिले याको ऑनलाइन रो किनि परिबे। एही जुआणी पत्र रे विटामिन के, ए, सी भरपूर मात्रा रे मिलि थाए। एहा छडा एथिरो एंटीऑक्सीडेंट भी भलो मात्रा रे मिलि थाए। एहार भिन्न भिन्न प्रकार रे प्रयोग द्वारा आम शरीर रु अनेक प्रकार रोग दूर होइथाए। एहाको कंचा भी खिया जाए एवं एहार चा मध्य बनै पिया जाए। एहाको बाटी एहार लेप मध्य दिया जाए। एहा छडा एहाको खाद्य रे परोटा एवं पकुड़ी बनै मध्य खिया जाए। एहार आज मु किछि एमिति घरोई उपचार कहिबी जहार सेवन आम शरीर रे अनेक प्रकार रोग को दूर करिथाए। किंतु ता पूर्व मु आपण माने कहि रखिबी जे आपण माने जे हम चैनल को सब्सक्राइब करनांती तेबे तळे थिबा सब्सक्राइब बटन ऊपर क्लिक करि हम चैनल को सब्सक्राइब करि नियंतु एवं पाखते नोटिफिकेशन बेल ऊपर निहाती क्लिक करंतु। एहा द्वारा हम जे नूतन वीडियो अपलोड करबी ता नोटिफिकेशन आपण माने प्रथम पाई परिबे एवं हम चैनल माध्यम रे बहु किछि शिखणीय जिंस आपण माने सिखिबा को पाइबे। प्रथमे आमे जानिबा यूजेस ऑफ अज्वाइन लिव्स टू क्योर कोल्ड एंड कफ। ठंडा काश भली समस्या को दूर करिया पई यह बहुत अधिक चमत्कारी अटे। जदि आपण को ठंडा काश भली समस्या अछि तेबे आपण एहार 10 रु 15 टी पत्र नियंतु एवं एहाको भलो भाबे दोही सफा करि दियंतु। एबे आपण एक पेन रे 1 ग्लास पानी नियंतु एवं सेथिरे एही पत्र को पकई दियंतु। एहाको सेते पर्यंत फुटांतु जेते पर्यंत पानी फुटी फुटी 3/4 कमी न जीवो। एहाको लो फ्लेम रे ही फुटांतु। तापरे आपण एहाको एक ग्लास को छाणी नियंतु। ठंडा काश भली समस्या को दूर करिया पई एबे आपणकर एही काढा बनी प्रस्तुत। एबे आपण एहाको संपूर्ण ठंडा हेबा पई छाडी दियंतु। आपण चाहिले एथिरे अल्प महू मिसई मध्य एहार सेवन करि परिबे। एहार सेवन द्वारा आपणकर ठंडा एवं काश भली समस्या तुरंत गायब होई जाय। द्वितीय रे यूजेस ऑफ अज्वाइन लिव्स फॉर स्टोमक पेन। जदि आपणक पेटरे कोनोसी भी कारणरू कष्ट हेउछि तेबे आपण एही पत्रर प्रयोग करि परिबे। जठराग्नि एवं पाचन तंत्र सह जड़ित कोनोसी भी रोग पई एहा एक रामबाण औषधि अटे। आपण सेथि पई एहार गोटिए पत्र प्रतिदिन चोबाई खाइ नियंतु एवं तापरे 1 ग्लास पानी पी नियंतु। एमिति एहार सेवन द्वारा आपणक पाचन तंत्र ठीक रहिबा सह सह आपणक भोक मध्य बढ़िताए। तृतीय रे यूजेस ऑफ अज्वाइन लिव्स फॉर डिहाइड्रेशन। गरम दिन मानकरे आपणक शरीर रे पानी रो अभाव न हेउ सेथि पई आपण जुआणी पत्रर हर्बल जूस पी परिबे। एथि पई आपण किछि जुआणी पत्र नियंतु। एबे एथिरे आपण किछि तुलसी पत्र मिसांतु। एबे एथिरे आधा ग्लास पानी देई एहाकू भलो भाबे ग्राइंडिंग करि नियंतु। एबे आपण एहाकू छाणी नियंतु एवं एथिरे फाळे लेंबू रस चिपुडी दियंतु। एहार सेवन करिबा द्वारा शरीर रे डिहाइड्रेशन भली समस्या होई न थाए। चतुर्थ रे यूजेस ऑफ अज्वाइन लिव्स फॉर स्ट्रांग इम्यूनिटी सिस्टम। जुआणी पत्र रे एंटीऑक्सीडेंट एवं एंटीवायरल प्रॉपर्टीज मिलि थाए जहा शरीर रे इम्यूनिटी सिस्टम को शक्तिशाली करिबारे सहाय्य करि थाए। एथिरे गच्छित थाइमोल क्षतिकारक भाइरस एवं इन्फेक्शन ठू आपण को दूरे रखि थाए। एथि पई आपण चाहिले एहार पत्र को चोबाई खाइ परिबे, नहले आपण एहाको पानी रे फुटेई एहार काढा बनै एहार सेवन करि परिबे। पंचम और शेष रे यूजेस ऑफ अज्वाइन लिव्स फॉर आर्थराइटिस। एथिरो एंटी इन्फ्लेमेटरी तत्व मिलिथुवा कारणरू जुआणी पत्र आर्थराइटिस भली समस्या को दूर करिया पई बहुत अधिक लाभदायक अटे। खास करी शीत दिन मानकरे जेबे लोक आर्थराइटिस कारणरू बहुत अधिक कष्ट पाई थांती तेबे आपण एहार प्रयोग सेही कष्ट को दूर करिया पई करि परिबे। सेथि पई आपण एहाको बाटी एहार एक पेस्ट बनांतु एवं एही पेस्ट को आपण आर्थराइटिस प्रभावित जगह रे लगांतु एवं राति सारा लागि रहिबा को दियंतु। देखिबे आपण को बहुत आराम मिलिबो। आपण चाहिले जुआणी पत्र को पानी रे फुटेई तार सेवन मध्य करि परिबे। एहा मध्य आपणको आर्थराइटिस भली समस्या को दूर करिया पई बहुत अधिक लाभदायक अटे।
ଏହି ପତ୍ରରୁ ଆହୁରି ଅନେକ ପ୍ରକାରର ଫାଇଦା ଆମ ଶରୀରକୁ ମିଳିଥାଏ। ସେଥିପାଇଁ ମୁଁ କହିବି ଯଦି ଆପଣଙ୍କ ଘରେ ଏହି ପତ୍ର ଅଛି ତେବେ ଆପଣ ଏହାର ଗୋଟିଏ ପତ୍ର ପ୍ରତିଦିନ ସକାଳୁ ଖାଲି ପେଟରେ ନିହାତି ସେବନ କରନ୍ତୁ। ତାପରେ ଏକ ଗ୍ଲାସ ପାଣି ପିଇ ନିଅନ୍ତୁ। ନହେଲେ ଆପଣ ଏହି ପତ୍ରକୁ ପାଣିରେ ଫୁଟାଇ ସେହି ପାଣିର ପ୍ରତିଦିନ ସେବନ କରନ୍ତୁ। ଯଦି ଆପଣଙ୍କ ଘରେ ଏହି ପତ୍ର ନାହିଁ ତେବେ ଭିଡିଓ ତଳ ଡେସ୍କ୍ରିପ୍ସନ ବକ୍ସରେ ମୁଁ ଲିଙ୍କ ଦେଇ ରଖିବି। ଆପଣ ଚାହିଁଲେ ଏହାକୁ ଅନଲାଇନରୁ କିଣି ପାରିବେ। जदि आजिर यह भिडियोटी आपको टिके भल लगी तेज गोटे लाइक करूँ और एमती प्रकार भिडियो देखा आम चैनल को सब्सक्राइब करूँ। तेज बंधुगण आज ये पुणी देखा एक नूतन सुंदर अध्याय सह धन्यवाद।